We talk a lot about security. I thought you all must know how people can enter and visit the Delhi High Court. This is the area where pass counters are situated, and you need to have a valid pass to even visit the Delhi High Court's building. The pass can only be given to those who are either law interns, and that too within permissible limits, and to those who have their cases to whom the judges have directed to appear physically before the courts. This is a special procedure for COVID, but parts are otherwise also needed. So I was there at the pass counter for one of the clients. I thought I should show it to you once to also make you understand how this kind of security is maintained at the courts. Okay, wait a minute. I just realized that I forgot to tell you something very important. This is for all the people who are preparing for judicial services exams, especially for the Rajasthan exam, which is very near, which is very close. And I'm sure you people are nervous, excited, and you're actually excited about the idea of becoming a judicial officer, of serving the nation. And I'm sure you need some preparation tips in the end. So Olive Board is here for you. Olive Board is a platform which is providing you free mock test for the Rajasthan Judicial Services exam. So in case you have prepared for it, in case you are amidst that preparation phase and you are trying to prepare even more, you are trying to attempt some tests, you want some evaluation, then you can go to the Olive Board's website through the link given in the description box, and you will be able to see that the mock test is absolutely free. It will help you realize if you are well prepared or if you need some more preparation. And of course, अगर कुछ फ्री है तो क्यों नहीं हमको उसका फ़ायदा उठाना चाहिए. छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, मुझे लगता था आपको बता देनी चाहिए. बता देते हैं, आगे आने वाली वीडियो इज सुपर इंटरेस्टिंग. Hi guys, I'm meeting you all from the High Court's bar room today, and I reached here at about 10:30, and I thought I'll just finish my work just before my turn comes for the day. And it's almost 11:30 a.m. now, and I'll go complete my work. I'll go appear before the concerned judge, and I will meet you after that. I hope through this vlog also you will be able to learn a lot more new things, and you'll be able to connect with me more as each day passes, as each new vlog is uploaded on Vlogish. I know some people will now ask me, you should have explained what's a bar room for those who have not entered the profession and those who want to know. So if you are a member in any court, then you're liable to enjoy certain facilities. You can enjoy those facilities, and one of those facilities is enjoying the area of the bar room. The bar room has comfortable seating space, comfortable space to work and relax when you're in the court. It is well understood that not every lawyer can have a chamber in every court. Nobody has a chamber in every court. So bar room is an area which belongs to you if you're a member of that court. So if you ask me what are the benefits of taking the High Court's membership and paying for it, then these are the benefits. You get certain additional benefits as well. So here, the bar room is where lawyers have access to sit, to relax, to enjoy. Of course, after being in permissible limits, and High Court's bar rooms are generally very empty. So I do sit here whenever I have to wait for my matters. I had to rush to the Tees Hazari courts for another matter listed at 2 p.m. and guess what? My chappal broke. इतनी बुरी तरह से वो टूटी. I couldn't find any person who could repair it at that moment, and I was trying to fix it with staplers. Can you believe it? I was stapling my chappal, but then I realized कि ये फेविक्विक से काम होगा. एंड देन आई फाइनली रीच द तीस हजारी कोर्ट राइट ऑन टाइम, सिर्फ ऑटो की वजह से. आई एम श्योर अगर मैं और कोई मोड लेती तो मैं कभी नहीं पहुँच पाती ऑन टाइम. एंड फेविक्विक डिड इट्स जॉब रियली वेल. सो ये वाली प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा होती हैं. ऑल्दो मैं बहुत दिनों से सोच रही थी दैट आई हैव बिकम अ रियली फॉर्चुनेट पर्सन दैट दिस चप्पल ब्रेकिंग थिंग इज़ नॉट हैपनिंग विद मी, बट देन इट हैपेंड. एंड देन इट हैपेंड फॉर 2 days इन अ रो. फॉर 2 days आई ब्रोक माई चप्पल्स एंड आई एम रियली स्ट्रेस्ड. तो फेविक्विक लगाने के बाद आई वॉज़ वेरी कॉशियस. दूध का जला छाछ भी फूक फूक के पीता है ना, तो आई वॉज़ लिटरली वॉकिंग. तीस हजारीज मैटर गॉट ओवर इन टाइम एंड नाइसली, सो आई प्रोसीडेड फॉर लंच. दिस वॉज़ माई होम कुक्ड लंच जो कि मम्मी बनाती हैं, एंड आई लाइक गुड फैंसी लंच. फैंसी मीन्स आई लाइक नाइसली प्रिपेयर्ड लंच.
Right now I'm in the Teesazari canteen and I met advocate Madhulika. Madhulika ma'am was so reluctant to come in the video. She didn't let me shoot, but then I think I'll make her meet you guys someday. She's the founder and manager of this journal, Verdict Today. She has given me a copy of the journal, which is right here. And if you can see, I think I couldn't make her meet you today, but I'll do that whenever I meet her the next time. And she was a good person, a positive person. I gave my feedback. I gave both positive and negative feedback. And she told me that she will do something about it. Moreover, after a discussion that we had, she took it all in a very positive, very healthy manner. And she told me that she will now be extending a discount of 40% to all the students who want to subscribe to The Verdict Today or who want to write articles for The Verdict Today. So I think that's a good news for you students. And let me just show you the Teesazari scan. I couldn't make you meet Miss Madhulika. This is the canteen at Teesazari and I really rush now. I'll meet you again. जल्दी से मिलते हैं अगेन. आई रियलाइज कि अब कुछ चीज़ अगर मैंने कुछ फ्री चीज़ जुडिशरी एस्पिरेंट्स के लिए बताई है तो कुछ तो क्लैट एस्पिरेंट्स के लिए भी होना चाहिए ना. आप लोग आके बोलते हो कि क्लैट के लिए आप कुछ नहीं बताते. वी आर अ मेजर चंक ऑफ व्यूअर्स ऑन योर चैनल एंड इवन वी वॉन्ट समथिंग फॉर अस सम कोर्सेज टू प्रिपेयर फॉर द क्लैट एग्जाम सम टिप्स ऑन दैट. सो अन अकेडमी हैज़ ब्रॉट टू यू द क्लैट कोर्सेज थ्रू विच यू कैन नाउ प्रिपेयर फॉर क्लैट 2023 एज वेल. द बैच हैज़ ऑलरेडी बीन स्टार्टेड बट डू नॉट वरी, यू कैन जॉइन द बैच even right now. And Unacademy की एक बात बहुत अच्छी है and that is कि अगर आप कभी कोई batch join कर लेते हो उसके बाद में आप batches change कर सकते हो अपने course के बीच में. If you don't like a batch that is of a 2 years duration, then you can also join classes or you can attend classes of another batch which is for 1 year duration or of 6 months duration. That is the best thing and you can actually study and learn as much as you can. And you also know that they provide options such as know your exam series, जिसमें कि आपको पता लगता रहता है कि कितने सारे एग्जाम्स हैं. सिर्फ एक क्लैट एग्जाम ही थोड़ा ना होता है लोगों को क्लैट करने के लिए. एग्जाम्स और भी यूनिवर्सिटीज़ के होते हैं, स्टेट यूनिवर्सिटीज़ के होते हैं. तो दे कीप एक्सप्लेनिंग यू वॉट ऑल इज़ देयर इन विच एग्जाम, कैसे पैटर्न होता है, कैसे उन एग्जाम्स को क्रैक करते हैं. तो मुझे लगता है वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है. अगर आप वीलॉगिश के सब्सक्राइबर हो एंड यू गो ऑन टू परचेज दी अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन फॉर क्लैट और फॉर एनी अदर कोर्स एज वेल, देन यू विल गेट अ स्ट्रेट अवे 10% डिस्काउंट ऑन योर परचेज ऑफ दैट सब्सक्रिप्शन. तो एक बार ज़रूर जाके देखो. अगर आपको लगता है कि कोई चीज़ आपको हेल्प कर सकती है तो डू ट्राई दैट. अगर आपको लगता है कि अभी मुझे समझ नहीं आ रहा है तो उससे पहले आप डेमो क्लासेस भी अटेंड कर सकते हो इफ़ यू वॉन्ट. रुके रहना, अभी आने वाले व्लॉग में एक्साइटमेंट और ज़्यादा होने वाली है. ओके, कुडंट टॉक टू यू येस्टे, बट आज सुबह से मैंने कुछ ऑफिशियल काम ऐसे डॉक्यूमेंट्स ये सब प्रिंटिंग ये वो सारे जितने भी मिसलेनियस काम होते हैं वो सब कंप्लीट किए. नाउ आई हैव टू रश टू द बैंक. सुबह से जो भी कोर्ट के काम थे वो हो चुके हैं बिकॉज व्हेन यू हैव टीम मेंबर्स तो कुछ काम कोई कर देता है, कुछ काम कोई कर देता है, वैसे करके वो सारे काम भी हो चुके हैं. देन अनदर केस विच वी हैड अ डेट फॉर टू मैटर्स इन द मथुरा कोर्ट टुडे, देन वन अदर मैटर वॉज इन दिल्ली ओनली. तो मैं उसके बारे में आपको ज़रूर बताऊँगी. दैट समथिंग प्रिटी इंटरेस्टिंग विच यू ऑल मस्ट नो एंड आई थिंक आपको बड़ा अच्छा लगेगा, बहुत इंटरेस्टिंग सा लगेगा जान के. उसके बाद नाउ आई नीड टू रश टू द बैंक. टू आई विल स्ट्रेट अवे गो टू द बैंक एंड आई विल शो यू वॉट ऑल हैपन्स इन द डे दैट्स अहेड ऑफ मी टूडे. हैं कुछ मैं सही से दिख भी रही हूँ कि नहीं? आप दिख रहे हो? Just before I met you, before this, I told you that I'm gonna go to the bank. And yes, I came to the bank. But after that, I realized that if we are having a path in between where we can have fun, so we should stop and have that. So here I am at the Sudhama Tea Stall. ये सुधामा जो भी दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ने का जो भी बहुत क्रेज़ होता है लोगों को और जो भी होता है स्पेशली कैंपस लॉ सेंटर वालों को, सबको पता होता है, सब लोग यहाँ पर चाय वाय पीते हैं. तो आई एम नॉट अ बिग चाय फैन बट आई थॉट वाई शुड वी नॉट जस्ट ट्राई इट. तो ओके, तो इफ़ यू वॉन्ट टू हैव सी वॉट आई एम हैविंग, सो हियर इज़ द चाय. पूरी ख़त्म हो चुकी है, उसके बाद मुझे याद आया कि मुझे आपसे थोड़ी सी बात बात कर लेनी चाहिए. बट वट एवर इट इज़ वी मीट अगेन. है क्या ये चिली पनीर?
और बताओ क्या हाल है? हट जा, तो शुरू हो गई पंगे लेने। बताओ ना मम्मी, बताओ कुछ तो बताओ। बढ़िया है, हट जा, खाना खा ले। खाना तो खा ले। I came back home quite early today and I thought what's better than sleeping for some time, तो अभी सोएंगे। बाकी I have been thinking of making video on a concept related to constitutional law, because आप लोग बहुत बोलते हो कि आपको उन सब चीज़ों पर videos चाहिए, तो वो भी बनाएंगे इस वाले vlog के बाद। I think वो डाल देंगे। बस अभी सोते हैं, my bed is waiting। आपको पता है अगर वीडियो ना आ रहे हो ना। हाँ, कैसे आ गए आज? बिकॉज मम्मी एंड भैया इज गोइंग टू मा सी होम। एंड व्हाई डिड यू नॉट गो? बिकॉज दिस टाइम ऑफ कोरोना। तो भैया को नहीं लगेगा कोरोना? भैया इज बिग। ठीक है, भैया को भी लगेगा, लेकिन मम्मी ने कह रही थी कि भैया तो हेल्प चाहिए। क्या? भैया की हेल्प चाहिए। किसे? मम्मी को? ऐना पैना, ऐना मेरी बहना। आय हाय गंदी, मुंह तो साफ करके आ जा। मतलब गीली है। हंग्री? हंग्री? मैं भी हंग्री। अब हम क्या करेंगे अनिका? कुछ खाने चलेंगे। क्या खाएंगे बता? वो खाए अपना फेवरेट। क्या? मूंग की दाल का चीला। मेरा फेवरेट। नहीं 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 नो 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 नो। अनिका तेरे को हमारी वीडियोस तो देखती है? मेरी वीडियोस देखती है? व्लॉगिश वाली मज़ेदार कौन सी होती? जैसे आपको घूमने का व्लॉग। घूमने का? घूमने का ये लोग नहीं देखते। बेटा रख दे रख दे, सैनिटाइजर है। नो अनिका रख दे, बंद कर इसको, बंद कर। इधर आ, इधर आ, इधर आ। मैं मारूंगी बहुत ज़्यादा। अनिका बताओ, मेरी वीडियो शूट करोगे? क्या? मेरी वीडियो शूट करोगे? देखो करो। यस बेटा। नहीं, इतनी हिम्मत कैसे हुई? पता क्या करना तेरे को, समझ आ गया? बताओ क्या करना। क्या कर रही है? ऑन भी कर रहा है? आ रही हूँ। चीज वर्किंग, सुबह से काम ही करते रहते हैं। क्या बढ़िया जॉब दिया ना मेरे को। क्या कर रही है, पागल है? वीडियो बना रही। अरे हमने व्लॉग भी डाल लिया ना, कुछ पढ़ छो। ऐसे क्या कर रही? खाली हॉरिजॉन्टल बना सकते हैं, वर्टिकल मत करो कैमरा को। नहीं नहीं, पागल हो गया क्या मेरे मम्मी? सोच लो बेटा, चीला ले लिया। नहीं अपनी सूजी का चीला मांग रही है। सूजी का चीला तो नहीं है। आलू मेथी के टोस्ट हैं? करनी है? हमने कर लिया, अमन जाएंगे वापस घर। एंड कैसा लगा? बहुत अच्छा। अभी तो ठीक है, जब भी रेडी होगा फाइनल दैट वी विल शो इट टू योर यू गाइस। हाँ, टेरेस पे भी जाएंगे एक वो देखेंगे, तार भी हट जाएगी। हेलो कैमरामैन। अनिका आज एक काम करते हैं, हम ना अपनी न्यू बुक्स का कलेक्शन दिखाएंगे। तेरे पास है न्यू बुक्स? हाँ, मेरे स्टोरी बुक्स घर पे। स्टोरी बुक्स? दे डोंट वांट स्टोरी बुक्स, दे वांट लॉ बुक्स।